हेलो एवरीवन, मैं हूँ साया और आज फिर से मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे गैलरी के कुछ पुराने वीडियो क्लिप्स जो कि मैंने करीबन 1 साल पहले रिकॉर्ड करके रखी थी। उस टाइम पे मैं पहली बार के लिए बेंगलोर पे आई थी, तो बेंगलोर मुझे थोड़ा एक्स्ट्रा खूबसूरत लग रही थी। नया जगह, नए लोग, नए मौसम, हर एक चीज़ नया था, तो हर एक जगह पे अपना कैमरा ओपन करना तो कंपलसरी था। आखिर अच्छा ही हुआ, आज आप लोगों के साथ शेयर करने को भी मिल गया। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट ब्लॉग के, तब तक के लिए बाय बाय।